कोरा कुछ नहीं दिख रहा है बहुत। रास्ता भूल गए हैं, देखना पड़ेगा। खसब ये बेसी अच्छी। हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, जय जगन्नाथ। फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर। होप यू गाइस सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। तो आज का ब्लॉग कहाँ जाना है? हाँ, आज का हम जाएंगे रायगढ़। तो वहाँ पर कुछ हम राइडिंग के लिए जा रहे हैं, थोड़ी ना घूमने जा रहे हैं। ये देखो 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 देखो, चलो इधर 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 इधर। आपको एक मैं दिखाने वाला हूँ, मेरे गाड़ी के साथ मॉडिफाई किया हूँ DLR था। थैंक यू फॉर श्याम भाई बनाने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलो मैं थोड़ा रेडी हो जाता हूँ, रेडी होने के बाद फिर से आपको मिलता हूँ। जब देखो खाली घूमना है इसको। देखो यहाँ पर छोड़ दूँ, कहाँ जाएगी बोलो तो। तो इसको मैं क्या करूँगा, कुत्ता बोलने से बहुत डरती है ये। देखो देखो भाग गई। तो चलो मैं रेडी होके फिर से मिलता हूँ ब्लॉग पे। सी यू गाइस। तो अभी मैं रेडी हो गया। तो ये मेरा हेलमेट चार्ज बैटरी, हमारा चार्ज बैटरी है। तो हेलमेट भी इसको ढका हुआ रखा हूँ, कहीं ख़राब ना हो जाए। तो सब ज़रूरी सामान निकाल रहा हूँ अभी। रुको, ग्लव्स और हेलमेट। फिर अभी मैं गाड़ी निकालने वाला हूँ। सो गाइस, गोप्रो मोड पे आपका स्वागत है। तो आज कुछ अलग ही होने वाला है। तो वो इसको थोड़ा सही से फिटिंग कर लूँ। आज तक हमने डिसाइड ही नहीं किया कहाँ जाएंगे बोलकर, अभी डिसाइड कर रहे हैं। नाइस टू मीट यू ब्रो। तो मिलेंगे, हाँ मिलेंगे अगली ब्लॉग पे। यहाँ पर आओगे ना यार कोरापुट घाट में, तो बहुत बढ़िया लगेगा। रोड तो एकदम पूरा चक्का कहते हैं, और रोड को लिन मारने में मजा आता है ना, और कहाँ नहीं आता है। पागल जैसे आ जाता। कौन है ये लोग? तो आपको ये तो नहीं छोड़ सकता हूँ दिखाना गाइस। वाह, कोरा ही कोरा, कुछ नहीं दिख रहा है बहुत। वैसे तो ये है हमारा कोरापुट, अभी बोल सकता हूँ पूरा ये से। तो अभी हम कोरापुट पहुँच गए हैं, और कुछ कोरा ही नहीं है। अल्लाह तो हो जाए थोड़ा। हाँ, सेना में ही बात करने हो क्या भाई? थोड़ा हाथ हिलाना अच्छे से। अरे भाई अभी हम दामनचोड़ी पहुंच गए हैं। हाँ, यहाँ पर थोड़ा कुछ नहीं करना है, सीधा निकल जाएंगे। जमन भाई थोड़ा हाथ छोड़ो तो। काफरी में पहुँच गए हैं।
बहुत बढ़िया लग रहा है। लाल माटी कैसे बोलते हैं भाई? जिंदाबाद बोलो तो फिर से एक बार डेमन। हाँ ऐसे बोलते हैं। अरे 97 नहीं मोर मीटर भल अच्छी तुम मीटर मान खराब हो जाए हाँ 10 किलो हाँ ठीक अच्छी। तो भाई साहब हम रायगढ़ पहुंच गए हैं। तो क्या होगा भाई, यहाँ से लगभग 50 या 60 किलोमीटर है वहाँ पर जाने के लिए। वाटरफॉल दुर्गा पाड़ू आंध्रा लग रहा है मेरे को। वाला चाय वाला से हाला हाला बुढ़े आदमी लोग भी आजकल बैठे हैं अकेले। तो रास्ता भूल गए हैं, देखना पड़ेगा तो नहीं मिल रहा है किधर जाने का। ओके थैंक यू। तो बहुत भूख लग रहा है और कुछ नहीं, इसीलिए मेरा आवाज़ थोड़ा नीचे हो गया, नहीं तो मैं ऐसे कभी बात ही नहीं करता हूँ। रोड का एंजॉय करो, एंजॉय लो, आ सकते हो घूमने के लिए। वहाँ जाकर ही पता चलेगा कैसा है कैसा नहीं। तो रास्ता भूल गए थे, वो भैया को पूछे तो इस तरफ जाने के लिए बोले, हम तो उस तरफ से जा रहे थे। तो ये बसड़ी का पानी पी कर टाइम पास कर रहा है। पहले खाएगा गुटखा, फिर पानी पिएगा, फिर थूकेगा। तो यहाँ से अभी चल के जाना पड़ेगा लगभग 500 या 600 मीटर। डेस्टिनेशन में पहुँच गए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को। तो कभी आओगे ना, बहुत बढ़िया प्लेस है, देखकर बहुत अच्छा लगा। दुर्गा पाड़ू ठीक है, देख सकते हो वहाँ पर जन्नत है भाई। नहाने में पूरा बहुत बढ़िया प्लेस है। आओगे ना कभी ये प्लेस पर देख कर आना। पूरा फिसला, मैं 2 बार गिरा वहाँ से, तो देख कर आराम से आओ। और लगभग आपको एक 500 या 600 मीटर चलना पड़ेगा। चलने के बाद पहुंच जाओगे अपने डेस्टिनेशन पे। अभी रुको थोड़ा, कुछ अभी ऊपर चढ़ने वाला हूं मैं, तो चलो चलते हैं। ये मेरे हेलमेट को लेके चल रहा हूं, तो जाना है। तो भाई रास्ता देख रहे हो, यहाँ से जाना पड़ेगा। पूरा बड़ा चढ़ा केंद्र मिसा तो कौन है भाई, मैं कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा। बहुत बढ़िया प्लेस है, लेकिन मेरे मुंह से आवाज नहीं निकल रहा है गाइस। तो आप देख रहे हो, दुख आपको अभी नहीं दिखाऊंगा, थोड़ी देर बाद। अभी नहीं दिखाना है। 3, 2 लेट्स बूम। मैं तो पहुंच गया ऊपर। तो यहाँ पर हमारा प्यारा ड्रोन उड़ रहा है। बैटरी का चार्ज खत्म हो गया। आना संभल कर आना, बहुत बढ़िया प्लेस है, बहुत रिस्क है। हाँ मेरा भाई है ये वहाँ। तो कैसा लगा लिया आपको भाई? पूरा बिंदास मस्त लगा इधर। आप सबको अच्छा नहीं लग रहा? हाँ मेरे ब्लॉग में सेमी बोला था। ये ब्लॉगर को पूछते हैं भाई कैसा रहा आपको? यस ब्रो, इसके लिए आपको लिंक देना पड़ेगा डिस्क्रिप्शन में। मेरा छोटा सा चैनल है। ओके दे देंगे। आपका बड़ा है, मेरा छोटा है। मेरा बहुत छोटा है। थैंक यू। तो हम क्या बात कर रहे थे? जगह कैसा लगा आपको? जगह बहुत बढ़िया है गाइज। मेन दिक्कत है रास्ते की कमी है यहाँ पे। अगर आप आओगे साले, इसको कोई छोड़ो छोड़ो।
रास्ता बहुत खराब है, संभल के आना। और ऊपर हम खो गए, रुकेगा तू ये कर ले, वहाँ से आओगे थोड़ा वो देख रास्ता कर है आओगे। वहाँ से नीचे आएंगे, यहाँ से अगर आते हो आप लोग धीरे से आना। और इन दोनों को मैं अभी ठिकाने लगा। यहाँ पर पूरा हो गया, पूरा आज का पूरा वीडियो ले लिए। तो यहाँ से अब हम जाने वाले हैं, तो आगे रायगढ़ के व्यू पॉइंट में मिलेंगे। सी यू गाइस। ब्लॉग खत्म करता हूँ सर, गलती हो गई भाई। आप कुछ बोलो। बाय ब्रो। आप कुछ बोलो भाई। क्या बोलेंगे, मजा आया। मिलते हैं आप लोग को नेक्स्ट राइड में, तब तक के लिए गुड बाय। बाय बाय, सी यू।